السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام وقت اسپیشل اور میں ہوں سلطان شاہ۔ پاکستان کی تاریخ میں 2010 کا سیلاب بہت زیادہ تباہیاں لے کر آیا، کئی قیمتی معصوم جانیں ضائع ہوئیں، کئی لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے اور کئی کے مال جانور تمام تر پانی کے دباؤ میں بہہ گئے۔ آج بات کریں گے جہاں ایک مرتبہ پھر پاکستان میں 2016 کے سیلاب کا خدشہ ہے، ایک مرتبہ پھر پیشین گوئی کی گئی ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ اس مرتبہ 10 سے 20% زیادہ بارشیں ہوں گی، جس کے بعد سیلاب کی تباہ کاری زیادہ ہو سکتی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے کچھ ایسے علاقے بھی موجود ہیں جہاں 20 سے 40% بارشوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مونسون کا جو پیریڈ ہے، اسپین ہے، اس میں بھی اضافہ بتایا جا رہا ہے۔ ستمبر کے وسط تک یہ بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ شاید پاکستان کی تاریخ کا یہ سب سے زیادہ ڈیڈلیسٹ فلڈ تصور کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے پاکستانی جو محکمے ہیں، ادارے ہیں، انہوں نے کیا کام کیا ہے؟ میں اس وقت پاکستان پی ڈی ایم اے کے دفتر میں موجود ہوں، جس کو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بھی کہا جاتا ہے۔ این ڈی ایم اے کے انڈر یہ کام کرتی ہے، نیشنل سطح پہ ایک پورا ادارہ کام کرتی ہے جس کی تمام تر کوآرڈینیشنز مختلف صوبوں کے ساتھ ہوتی ہے، جس میں پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان، آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان شامل ہیں۔ اس وقت پی ڈی ایم اے کے دفتر کے اندر آتے ساتھ ہی 2010 کے فلڈ کے جس طرح میں نے آپ کو ذکر کیا تو اس کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، یا وہ بلڈنگس لگائی، پکچرس لگائی گئی ہیں جس کے اندر دکھایا گیا کہ کس طرح معصوم لوگوں کے ساتھ ظلم ہوا، پانی کی جو موجیں ہیں انہوں نے کس طریقے سے لوگوں کی زندگیاں تباہ کر دی۔ ایک مرتبہ پھر وہی خدشہ، بلکہ آج جس طرح بھی ہم بات کریں تو سیالکوٹ میں اس وقت بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سیلاب کی وارننگ جاری کر دی گئی ہیں، گجرانوالا میں بھی وارننگ جاری کر دی گئی، کہا یہ جا رہا ہے اس مرتبہ پہلی مرتبہ تاریخ میں کہ شاید لاہور کے اطراف میں بھی راوی کا جو دریا ہے وہ شاید بھر جائے، اس کے بعد لاہور میں بھی شاید کوئی تباہ کر دیا، کیونکہ جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ 20 سے 40% پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ایسے علاقے موجود ہیں جہاں بارشوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ پچھلی مرتبہ حکومت نے، ہر مرتبہ یہ ایک سلسلہ جاری رہتا ہے کہ 1129 جو ہیلپ لائن ہے وہ قائم کر دی جاتی ہے پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے، تاکہ وہ ان کو بتایا جا سکے، لوگ کال کریں ان کو اور ان سے پوچھیں کہ ان کو بتائیں کہ کون سی مشکلات کا ان کو سامنا، جبکہ حکومت 10,000 روپیہ معاوضہ دیتی ہے چاہے وہ وفاقی حکومت ہو اور چاہے وہ صوبائی حکومت ہو۔ جب سیلاب کی بات کریں تو پاکستانی قوم کے دماغ میں سب سے پہلے چیز وہی آتی ہے کہ پاکستانی قوم بہت غیور قوم ہے اور بہت زیادہ امداد دیتی ہے، ایسے موقع پہ ہم دل کھول کے امداد دیتے ہیں، لیکن ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم امداد تو دیتے ہیں اور دیتے بھی رہیں گے، کیونکہ ہم اپنے معصوم بھائیوں کا ساتھ ہمیشہ دینا جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ کس کو کس مشکل وقت میں کس طریقے سے ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا حکومت اس سلسلے میں کیا کر رہی ہے؟ ایک مرتبہ پھر پی ڈی ایم اے، این ڈی ایم اے اور جتنے ادارے ہیں جس میں ریسکیو بھی شامل ہے، سری ڈسٹرکٹ گورنمنٹ شامل ہے، جس میں ایئر فورس کے جوانوں کو یہ اپنے ساتھ لیتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ پاک فوج کے جوانوں کی مدد حاصل کرتے ہیں تاکہ وہ دور دراز علاقوں کے اندر جائیں، اس کے ساتھ ساتھ سول سوسائٹی اور دیگر جو این جی اوز قائم کی گئی ہیں وہ بھی اس حوالے سے معلومات لیتی ہیں اور کوشش کرتی ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے۔ لیکن سوال وہی اٹھتا ہے کہ ہر سال کی طرح کیا ایک مرتبہ پھر ہم عوام کو اس ظالم پانی کے ہاتھوں چھوڑ دیں، اس ظالم سیلاب کے ہاتھوں چھوڑ دیں، تاکہ ان لوگوں کے پھر جو قیمتی پیارے بچے ہیں، معصوم لوگ ہیں، چاہے وہ والدین ہو، بہن بھائی ہو، بچے ہو، تمام لوگوں کو پانی کے بے سہارا ہو کے چھوڑ دیں۔ پچھلے سال بھی جب سیلاب آیا تو ہم نے دور دراز علاقوں سے پروگرامز کیے، مظفر گڑھ گئے، ڈی جی خان گئے، لیا گئے، وہ تمام تر صورتحال آپ کو دکھائی، اور اس مرتبہ بھی جائیں گے وہی صورتحال آپ کو دکھائیں گے، لیکن اس سے پہلے پی ڈی ایم اے میں دفتر میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو دکھا سکیں کس طریقے سے یہاں کام کیا جاتا ہے، کس طریقے سے جتنی بھی فلڈ وارننگز ہیں وہ جاری کی جاتی ہے، اور اس کے بعد جتنے بھی ان کے ویئر ہاؤسز بنے ہوئے جس میں پی ڈی ایم اے کے پاس کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے یہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، اور کیا وہ جتنا سامان ہے وہ کافی ہے یا نہیں۔ کنٹرول روم میں چلتے ہیں، کنٹرول روم کے اندر جا کے دیکھیں گے کس طریقے سے یہ لوگ مختلف ڈپارٹمنٹس کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں۔ پچھلے روز ایک خبر میں نے پڑھی جس کا آپ کو ذکر بھی کرتا چلوں کہ کہا گیا کہ پنجاب حکومت کی جانب سے لیٹسٹ جو ٹیکنالوجی ریڈارز ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں مختلف مقامات پہ، تاکہ اس مرتبہ جو پیشین گوئی کی جائے گی وہ درست ہوگی، کہ 2015 میں جو پیشین گوئی کی گئی تھی وہ غلط ثابت ہوئی تھی، اس کے مطابق بارشیں زیادہ ہوئی تھیں۔ لیکن اب اس وقت کنٹرول روم میں ہم آ چکے ہیں اور وہاں جا کے لوگوں سے بات کرتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہاں کام کیا جاتا ہے، کیونکہ ایک بات یہ کی جاتی ہے کہ جب آپ مختلف ڈپارٹمنٹس کی بات کریں تو کبھی الزام میٹ آفس پہ لگا دیا جاتا ہے، کبھی پی ڈی ایم اے پہ لگا دیا جاتا ہے، کبھی این ڈی ایم اے، لیکن طریقہ کار کیا ہے، ان کو کس طرح معلوم ہوتا ہے کہ سیلاب آنے والا ہے، اور کس طریقے سے ان کو اس چیز کا علم ہوتا ہے کہ سیلاب جو پانی کا لیول ہے وہ کتنا پہنچ گیا ہے؟ یا میں چاہوں گا کہ ذوالفقار صاحب سے بات کا آغاز کرتے ہیں، کیونکہ وہ انچارج بھی، ان سے پوچھتے ہیں کہ طریقہ کار کیا ہے، کس طریقے سے یہاں کام ہوتا ہے۔ جی وعلیکم السلام۔ ذوالفقار صاحب یہ بتائیں کہ
क्या तरीके कार है आपके इधर डिपार्टमेंट का, किस तरीके से पूरा प्रोसीजर लोगों को समझाएंगे होता क्या? ऐसे जी के तकरीबन वो तमाम महकमे जो सैलाब की रेस्क्यू और उसके बाद रिलीफ से रिलेटेड हैं उन सब के नुमाइंदे यहाँ कंट्रोल रूम में आते हैं। 3 शिफ्टों में यहाँ काम हो रहा है और जैसे ही कोई हमें ख़बर मिलती है मीडिया के थ्रू या वैसे, तो फौरी तौर पे मुतलका ज़िले के DCO से और दीगर इंतज़ामिया से रابطہ किया जाता है, उनको बताया जाता है और उनसे लेटेस्ट इंफॉर्मेशन ली जाती है। और उसके बाद फिर हमारा जो रिलीफ का और रेस्क्यू का, जो अगर वो कहें कि हमें रिलीफ और रेस्क्यू के हवाले से ये चीज़ें चाहिए, तो हम PDMA के प्लेटफॉर्म से उन्हें। सर, PDMA अब तमाम तर ज़िली हुकूमतों के साथ मिलकर काम करता है, लेकिन जब सैलाब आ जाता है तो ज़िली हुकूमतें ये तमाम तर जो इल्ज़ाम हैं वो PDMA के ऊपर डाल देती है कि PDMA हमें चीज़ें प्रोवाइड ही नहीं करता, हमारी इतनी कैपेबिलिटी ही नहीं है, जबकि ज़िली गवर्नमेंट के पास ख़ुद भी इख्तियार आता है कि वो अपना सामान खुद भी इकट्ठा करें। जब फ्लड आना है, हर साल फ्लड आना है, ऐसे है जी कि PDMA ये फ्लड का सीज़न शुरू होने से पहले जितने भी 17 हमारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि जहाँ पे सैलाब का हर साल ख़तरा रहता है, दरियाओं के किनारों पे वाक़ जो अज़ला हैं, उनके DCO से डिमांड तलब की जाती है कि आपको रेस्क्यू के हवाले से, रिलीफ के हवाले से आपकी क्या क्या डिमांड है, और जो उनकी डिमांड है उसके मुताबिक उनको यानी ये फ्लड सीज़न शुरू होने से पहले वो चीज़ें सारी इंश्योर कर दी जाती हैं कि उनकी सप्लाई हो जाए। तो उसके बाद फिर उनकी ही जिम्मेदारी है। अच्छा, ये बताएंगे आपके पास जो इन्फॉर्मेशन आती है वो किस तरीके से आप इन्फॉर्मेशन लेते हैं, मतलब आपका कंट्रोल रूम है इस वक्त जितना यहाँ अमला बैठा हुआ काम कर रहा है, ये किस तरीके से काम करता है यहाँ? जी, हमारी जो इन्फॉर्मेशन के ज़राए हैं, एक तो मीडिया ही है, मीडिया से हमें फौरी तौर पर पता चल जाता है और हम लोग वहाँ पर रब्ता करते हैं। दूसरे बाज़ात जो अजलास से जो वहाँ भी, क्योंकि हर ज़िले में हमने एक कंट्रोल रूम बनाया हुआ है, वो अपने लोग अपने तौर पे वो लोग वहाँ बैठे हैं और वो भी हमें इंटीमेट कर देते हैं कि ये वाक़या हुआ है, बारिश ज़्यादा हो गई है या नहर का किनारा कुछ टूट गया है या दरिया में पानी की सतह जो है वो ख़तरनाक हद तक बुलंद हो रही है, तो फिर हम अकॉर्डिंगली उसका अरेंज। और इसके लिए आप तमाम जितने महकमे जिसमें इरीगेशन डिपार्टमेंट और मेट डिपार्टमेंट सब के साथ आप? जी, सबके साथ हमारी कोऑर्डिनेशन होती है और सारे ही महकमों से इतलात यहाँ पर इसी कंट्रोल रूम में, जो कि हमारा जो यानी बुनियादी यहाँ पे कंट्रोल रूम है, मेजर कंट्रोल रूम है पूरे सूबे का, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन। और उसके बाद चीफ मिनिस्टर को जो ब्रीफिंग जाती है वो इसी कंट्रोल रूम की जो फाइनल ब्रीफिंग होती है उसके बाद जाती है? जी, ये तो हमारा एक रूटीन का रोज़मर्रा का काम है। जो चीफ मिनिस्टर को ब्रीफिंग होती है वो हमारी एक कैबिनेट कमेटी बनी हुई है, कैबिनेट कमेटी फॉर फ्लड अरेंजमेंट्स, उसके चेयरमैन हैं मलिक नदीम कामरान जो कि मिनिस्टर हैं ज़कात और उशर के, वो सारा ब्रीफ करते हैं और उस कमेटी के जो दीगर अरकान हैं वो ब्रीफ करते हैं कि हमने इस हवाले से क्या सूरत हाल है, क्या कर रहे हैं और क्या करने जा रहे हैं, प्लान क्या कर। ठीक है, उनसे भी बातें नहीं है, चाहूँगा मैं कुछ लोगों से बात करूँ, उनसे पूछूँगी। यहाँ भी एक भाई साहब इस कुछ फैक्ट्स पढ़े, उनसे पूछूँगी लेटेस्ट क्या डेवलपमेंट है सर? ये जी, हमारी जो वार्निंग इशू होती है वो हम यहाँ से फैक्स भी करते हैं और उसको ईमेल भी हम यहाँ से भिजवाते हैं ऑल DCOs, ऑल कमिश्नर्स को, और जो हमारी कैबिनेट कमेटी की जो है मेम्बरान उनको भी, तो जो भी डिस्ट्रिक्ट से फैक्स वगैरह आती है वो हम यहाँ पे रिसीव करते हैं, उनको आगे अपने डायरेक्टर साहब आगे पास भिजवाते हैं। अच्छा, ये बताएंगे इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है, जितनी आपके पास फैक्सेस मुख्तलिफ पड़ी हुई हैं इस पर वार्निंग लेवल क्या है मुख्तलिफ शहरों में? इस वक्त तो हमारी एक कैबिनेट कमेटी की एक मीटिंग है, वो आज शाम 6 बजे होगी DC ऑफिस सियालकोट में, हम उनको ये ऑल इतला कर रहे हैं जितने भी उनके मेम्बरान हैं। अच्छा, सियालकोट में क्या सूरत है इस वक्त पानी की? खदशा बहुत ज़्यादा जाहिर किया जा रहा है कि सियालकोट में सैलाब की सूरत हाल ख़तरनाक हो सकती है। अभी तो उसका कोई नहीं है, जो टिकर वगैरह चल रहे हैं हम वहाँ से थोड़ी थोड़ी देर के बाद मालूम कर रहे हैं DCO ऑफिस से, रेस्क्यू ऑफिस से, कि वहाँ की क्या पोजिशन है। हमें जो इतला आ रही हैं वो ये कि अभी पोजिशन कंट्रोल में है। ठीक है, कंट्रोल में पोजीशन। और लोगों से बात करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। ये अभी जिस तरह फ़ोन पे बात करें, कोई इन्फॉर्मेशन आई जी अभी तक? हाँ जी, अभी वो क्योंकि आप अभी सियालकोट की जैसे बात कर रहे थे, उसमें सियालकोट में क्योंकि कुछ 4 नाले हैं, उनकी वो रिपोर्ट अभी लिखवा रहे थे, हेड मराला की पोजीशन वो बता रहे थे। जम्मू तवी जो एक वहाँ दरिया गिरता है हेड मराला में, उसकी पोजीशन बता रहे थे। जैसे अभी जम्मू तवी की उन्होंने बताई है कि 17,428 की उसे के हेड मराला जो है उसकी उन्होंने अप स्ट्रीमिंग बताई है 1,06,767 और उसकी डाउन जो है स्ट्रीमिंग उसमें उन्होंने कहा है कि ये 97,167 है।
नाला डीक की लेवल पे पहुंच चुके हैं। हाँ, ये तकरीबन कोई है, लेकिन अभी उन्होंने कहा कि इससे पहले कुछ ज़्यादा थी, अब खैर पानी डाउन होना शुरू हो गया है। इस तरह नालों की भी पोजीशन उन्होंने ये बताई है कि पहले ये पानी की सतह बुलंद हो रही थी, लेकिन अब पानी की सतह जो है वो कम हो रही है। बाकी जो है दूसरे इजला से भी हमारा रابطہ है। अब जिस तरह आपके पास ये सारी इंफॉर्मेशन आई, तो अब इसकी ये इंफॉर्मेशन आप किस किस डिपार्टमेंट के साथ शेयर करते हैं? ये इंफॉर्मेशन जैसे हमारे पास आती है, इसको हम पहले तो कंप्यूटराइज करते हैं, उसके बाद हमारे डायरेक्टर ऑपरेशंस हैं उनको हम रिपोर्ट करते हैं, उसके बाद वो एडिशन चीफ सेक्रेटरी के जो है वो अंडर एक बना हुआ है कंट्रोल रूम, वो उनको इन्फॉर्म करते हैं, वज़ीर आला साहब को करते हैं, और जब मुतलका डिस्ट्रिक्ट जो है उसको हम भी रिटर्न जैसे आते हैं, जो हमसे रिलेटेड एक्शन होते हैं वो हम करवाते हैं, जो हायर अथॉरिटी की तरफ से होते हैं वो भी करवाते हैं। चलो ठीक है, और लोगों से बात कर लेते हैं। आपका क्या काम है यहाँ? आपकी भी क्या सिर्फ इन्फॉर्मेशन ही कलेक्ट करते हो, या इसके अलावा मेट डिपार्टमेंट या मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से, इरीगेशन डिपार्टमेंट से इन्फॉर्मेशन देते हो? किस तरीके से काम क्या करते हो यहाँ? मेरा यहाँ पे काम यही है कि जैसे कोई फैक्स आई है या इनको डायरेक्टिव है, ये कोई लेते हैं, थ्रेट अलर्ट्स लेते हैं, जैसे कोई हमारे यहाँ टिकर चलते हैं न्यूज़ पे, हम मीडिया से मजीद इंक्वायरी करते हैं, 1122 से हम इंक्वायरी करते हैं, क्या ये इतने ही बंदे हैं, क्या ये मालूमात है, उसके बाद फिर कंप्यूटराइज करना जो काम है वो पीछे हमारा टीम है, मैं उनके साथ अटैच हूँ, वहाँ पर उसको डॉक्यूमेंट कंप्यूटराइज करते हैं, उसका एक पूरा रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, एक उसकी फिजिकल रिकॉर्ड हमारी फाइल्स होती हैं, जैसे ये हमारी कुछ फाइल्स बनी हुई हैं, कुछ फ्लड वार्निंग्स की फाइल बनी हुई हैं, वीकली वेदर रिपोर्ट्स हैं, इस इन सब का जो रिकॉर्ड है हम, ये जिस तरह भी आपने बताया कि फ्लड वार्निंग की फाइल्स है, तो इस वक्त क्या सूरत हाल क्या है ओवरऑल? इस वक्त सूरत हाल जो है वो यही है कि पहले जो पानी आया था, जैसे सियालकोट की आप बात कर रहे थे, राइज लेवल हुआ था, लेकिन वो हमारा जो चार्ट है उसको डेली अपडेट, अगर आप उसको शो करवा दीजिए, उसको हम डेली अपडेट करते हैं। फिलहाल तो सूरत हाल है जो नॉर्मल जा रही है, पहले हाई थी अब नॉर्मल जा रही है। अच्छा, एक चीज़ बहुत ज़्यादा कही जा रही है कि इस मतलब जो फ्लड है वो बहुत ज़्यादा डेडलीस्ट हो सकता है पाकिस्तान की तारीख का, तो इस हवाले से यहाँ कितनी ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लोगों पे आ गई, आप लोग काम करें, ज़्यादा काम करें, शायद वो शिफ्टों से भी थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़े, क्योंकि इन्फॉर्मेशन लेनी है, आगे पास ऑन करनी है, बज़ाहिर आसान काम है लेकिन इतना आसान काम है नहीं, क्योंकि अगर आप इन्फॉर्मेशन शायद पास ऑन ना करें तो कई मिसमैनेजमेंट होए, कई मिसकम्युनिकेशन होए, तो ख़तरा बढ़ सकता है। इस हवाले से कितना ज़्यादा पर्सनली कितना ज़्यादा फील करते हैं कि यार ये काम करना है बहुत अच्छे तरीके से? पर्सनली अगर देखा जाए और प्रोफेशनली भी देखा जाए, तो उस बात इसमें यह है कि हम यहाँ आए ही इसलिए हैं कि यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने ली हुई है। अगर आप किसी कॉज की नीयत से यहाँ पे आए हैं तो काम आपका आसान हो जाए, ठीक है एक्स्ट्रा टाइम होता है, लेकिन हम किसके लिए कर रहे हैं? आवाम के लिए कर रहे हैं। दूसरा, आपने यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की, हमारे जो सारे यहाँ डिपार्टमेंट आपके हमारे शिफ्ट इंचार्ज हैं सारे हैं, सारे कोहेरेंट यहाँ यूनिट की तरह काम कर रहे हैं, सारे आपस में इंगेज हैं। इससे पहले हमारी फ्लड से पहले जून किसी दिन हमारा स्टार्ट हो जाता है, हम सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं सारे डीसीओज में प्री मॉक्स एक्सरसाइज करवाते हैं उसको हम चेक करवाते हैं। मैं चाहूँगा कि ये वार्निंग जिस तरह लेटर जारी किया गया कंट्रोल रूम की जानिब से भी, इससे क्लियर कट बताया गया कि सिग्निफिकेंट फ्लड फोरकास्ट इन नेक्स्ट 24 आवर्स इन डीजी खान एंड राजनपुर डिस्ट्रिक्ट, मीडियम टू हाई लेवल फ्लड इज एक्सपेक्टेड ड्यूरिंग नेक्स्ट 24 आवर्स। और ये तमाम तर चीज़ें जो है वो चीफ सेक्रेटरी को भी भिजवाई गई हैं, रिलीफ कमिश्नर को भी भिजवाई गई हैं, सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर्स को भी भिजवाया गया है, कमिश्नर डीजी खान एंड डिवीजन को भिजवाया गया, डीजी पीडीएम में, और तमाम तर पीएसएस टू मिनिस्टर फॉर ज़कात एंड इंश्योरेंस, जिस तरह उन्होंने बताया कि जो मिनिस्टर है वो इस वक्त कैबिनेट कमेटी के इंचार्ज बनाए गए हैं, ये तमाम तर वो वार्निंग्स हैं जो यहाँ से भिजवा दी जाती हैं। लेकिन सवाल फिर वही उठता है कि जब तमाम तर प्री वार्निंग्स भिजवाई जाती हैं उसके बाद काम क्यों नहीं किया जाता, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये चार्ट जिस तरह अभी हमें भाई साहब बता रहे थे कि चार्ट और ओवरऑल जो सिचुएशन है वो बताता है, इसमें तमाम तर दरियाओं के नाम दिए गए हैं, इंडस, झेलम, चनाब, रावी, सतलुज, नाला लई, तमाम तर सूरतहाल यहाँ ब्रीफ की गई है, कौन सी साइड से क्या लेवल है इस वक्त फ्लड का, पानी का लो है, मीडियम है, हाई है, वेरी हाई है, और वेरी हाई के बाद ही डिज़ास्टर आ जाता है, तबाही शुरू हो जाती है। डाउन स्ट्रीम तमाम तर सूरतहाल बताई गई है, पोजिशन इस वक्त अगर आप बात करें तो एक्सट्रीम हाई सिचुएशन है इस वक्त सियालकोट में, सियालकोट की सूरत हाल, और ये वही सियालकोट की मुख्तलिफ आप टीवी चैनल्स पर सुन रहे होंगे कि सूरत हाल ख़राब होती जा रही है, लेकिन अभी जिस तरह हमें यहाँ कंट्रोल रूम से बताया कि वापस नॉर्मल लेवल पर जा रहा है, पानी का राइज हुआ था लेकिन अब वो वापस नॉर्मल लेवल पर जा रहा है, इस वक्त एक्सट्रीम हाई सूरत हाल यहाँ इस बोर्ड के मुताबिक बताई जा रही है, जबकि नॉर्मल अगर बात करें तो नॉर्मल इस वक्त तरबेला में भी नॉर्मल है, चश्मा में भी नॉर्मल है, जबकि बीन में इस वक्त मीडियम सूरत हाल बताई जा रही है, बाकी तमाम तर सूरत हाल से ज़्यादा नॉर्मल है, लो तौनसा में है,
मंगला में है और इसके साथ साथ खानकाई में और कादराबाद में इस वक्त लो सिचुएशन है। ओवरऑल किस तरह काम होता है, मैं चाहूँगा कि कंप्यूटराइज सेक्शन भी आपको दिखा दें वहाँ किस तरीके से ये लोग ओवरऑल काम करते हैं। प्रॉपर मैप्स यहाँ बताए गए हैं पंजाब के, ताकि इन तमाम लोगों को इल्म हो के किस किस रूट से पानी होके जाता है, किस किस शहर के अंदर दरिया गुजरता है। यहाँ कुछ लोग हैं जो काम कर रहे हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं कि किस नौयत का काम कर रहे हैं, क्या सिर्फ और सिर्फ ये यहाँ कंप्यूटराइज काम कर रहे हैं, ये खुद भी इंफॉर्मेशन अपने हैंड से लेते हैं। सामने को आप सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटराइज कर रहे हैं चीज़ें? जी सर, जो डाटा वहाँ से रिसीव होता है उसको कंप्यूटराइज कर रहे हैं। जी बिल्कुल। तो और डेली की जो डेली वेदर अपडेट्स वगैरह होती हैं वो प्रिंट आउट करके इनको बता दें। अच्छा, यहाँ से आप वेदर अपडेट चेक कर रहे होते हैं, तो क्या आप पर्सनली कॉन्टैक्ट भी करते हैं मेट ऑफिस से? नहीं सर, हम बस इनको कंप्यूटराइज डाटा वगैरह प्रिंट आउट करके दे देते हैं। अच्छा, आपसे रिपोर्ट देते हैं। सर आप क्या करते हैं यहाँ? यहाँ पे जो डाटा कंप्यूटराइज हुआ होता है, मतलब फर्ज करें किसी के साथ कोऑर्डिनेशन करनी है, ईमेल करनी है, उस हवाले से जो डाटा कंसोलिडेटर बना के हम उसको उस हवाले से कोऑर्डिनेशन भी करते हैं, मतलब जो सीनियर्स हमें ऑर्डर देते हैं उस हवाले से हम उनको मेल वगैरह फॉरवर्ड कर देते हैं। आप कम्युनिकेशन का काम करें वहाँ से, जो डाटा नोट करना है, नोट को उसको कंप्यूटराइज करते हैं, वही आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। जी जी, वही बिल्कुल, उस हवाले से जो भी सीनियर्स को रिक्वायरमेंट होती है उस हवाले से हम फिर वो जो सीनियर कहते हैं उस हिसाब से। किस तरह उनकी कोऑर्डिनेशन रहती है मेट्रोलॉजी मेट डिपार्टमेंट के साथ? तो अभी हमारे साथ प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं चीफ मेट्रोलॉजिस्ट मोहम्मद रियाज साहब। रियाज साहब को शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। ये बताइएगा कि तरीक़ेकार क्या है मेट डिपार्टमेंट का, क्योंकि सैलाब आ जाता है, तबाहकारियाँ हो जाती हैं, उसके बाद इल्ज़ाम ब्लेम गेम शुरू हो जाती है कि मेट डिपार्टमेंट में नहीं बताया हमें, पीडीएमए कहता है कि हमें पहले से इन्फॉर्मेशन थी, हमें इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई, बारिशें उस तरह नहीं बताई गई कि इतनी ज़्यादा एक्सपेक्ट, क्योंकि पिछले साल का एक इल्ज़ाम अभी भी आपके महकमे पर ही है कि आपने शायद कम बारिशों को बताया था और ज़्यादा बारिश होगी, इस मरतबा क्या सूरत हाल है? नहीं, वो पिछले साल भी ऐसा ही था, जितने बताया गया था उतना ही बारिशें हुई है, रिकॉर्ड सारा, क्योंकि मेट डिपार्टमेंट का एक एक चीज़ जो है वो ऑन द रिकॉर्ड होता है, वो कहीं, और ये रिकॉर्ड सिर्फ मेट के पास नहीं होता, जहाँ पे ये ट्रांसमिशन होती है रोज़ाना के हिसाब से हर जगह पे इसके रिकॉर्ड मौजूद होते हैं, तो इसीलिए वो रिकॉर्ड में जब आप देखते हैं तो उतना ही पिछले साल भी बारिश हुई थी जितना फोरकास्टेड की गई थी, अभी भी काफ़ी बारिश जिस तरीके से फोरकास्ट किया गया था उस हिसाब से बारिशों का जो स्पेल्स है वो आ रहे हैं और उसी टोरेंशियल रेन हो रही हैं मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में, पंजाब में भी, केपी और साथ नादरनी कश्मीर के। अच्छा, ये बताइए क्या इस मरतबा बारिशों का जो तादाद है उसमें मजीद इजाफा होने का खदशा है, क्योंकि कहा जा रहा है कि 10-20% मजीद बारिशें हो सकती हैं? जी डेफिनेटली, जिस तरीके से बताया गया हमारे मेट डिपार्टमेंट ने 10-20%, तो जो नॉर्मेलिटी है उससे डेफिनेटली ज़्यादा बारिश हो जाती है, और जब ज़्यादा बारिश होती है तो उसमें टोरेंशियल रेन की चांसेस काफ़ी बढ़ जाती है, और टोरेंशियल रेन जहाँ भी होगी, जो वाटरशेड एरियाज़ है या हिल टोरेंट एरियाज़ पे हो रही है, तो वहाँ से डेफिनेटली फ्लडिंग हो जाती हैं, जो रिवर फ्लड भी जनरेट हो जाती हैं अगर वाटरशेड के ऊपर हो जाती है, अगर सिटीज़ के ऊपर जैसे सियालकोट में कल हुई है, गुजरांवाला पे, लाहौर में अक्सर होती रहती हैं, तो वहाँ पे अर्बन टाइप फ्लड जो है सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। अच्छा, एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा सुनने में वही आ रही है कि इस मतलब लाहौर में भी सैलाब का खदशा है कि दरिया रावी भी भर जाएगा और उसके बाद शायद यहाँ भी तुगयानी हो जाए, तो क्या ऐसा कोई खदशा जाहिर किया जा रहा है? इट्स डिपेंड, देखो ना कि जहाँ पे अगर वाटर शेड बने हुए हैं और रिवर गुजर रहे हैं पावे, वहाँ पे चूँकि रावी पे ऑलरेडी स्ट्रक्चर वहाँ पे बना हुआ है, 3 डैम वहाँ पे बना हुआ है, तो उनकी भी एक कैपेसिटी डेफिनेटली है, और वो अगर कैपेसिटी इतना एक स्ट्रॉन्ग वेदर सिस्टम आते हैं जहाँ पे उनकी कैपेसिटी फुल हो जाती है, तो जाहिर है फिर उसने रिलीजेज होती है, तो ये चांस मानसून सीज़न में अपनी जगह पे एग्जिस्ट होता रहता है, कभी भी इस किस्म के वेदर सिस्टम आ जाते हैं, स्ट्रॉन्ग सिस्टम। और इस पर तो मानसून कब तक जारी रहेगा? कहा जा रहा है कि सितंबर के वस्त तक ये सिलसिला जारी, डेफिनेटली हमेशा इसी तरह होता है, सितंबर के वस्त तक रहता है, मिड ऑफ या फर्स्ट सेकंड वीक तक या इसके दरमियान। और जो सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है वो भी आपके साथ रबते में रहती हैं? जी डेफिनेटली, उनको ये इन्फॉर्मेशन जो है ज़्यादा जो डिस्ट्रिक्ट होते हैं या खासकर जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल PDMA या प्रोविंस में बनी हुए NDMA नेशनल लेवल पे हैं, उनको हम ये इन्फॉर्मेशन डेली बेसिस पे भेजते रहते हैं, वो आगे और डायरेक्ट जहाँ पे हैजर्ड्स होते हैं वहाँ पे जो लोकल गवर्नमेंट होते हैं उनको भी डायरेक्ट हम भेजते हैं। ये भी बताइएगा कि कुछ ऐसे इलाके भी हैं कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जहाँ 20-40% बारिश ज़्यादा हो सकती है पिछले साल से मुकाबले में? वो डेफिनेटली इसमें ये कोई
नहीं है कि बिल्कुल किसी एक तो किसी प्रोविंस में ज़्यादा हो सकते हैं, किसी में कम भी हो सकती हैं, लेकिन ओवरऑल जो है वो 10-20% का जो एवरेज है। ज़्यादा से ज़्यादा ये भी बता दीजिएगा कि क्या एहतियाती तदाबीर लोगों को इख्तियार करनी चाहिए ऐसे मौसम में, सिर्फ फ्लड की बात ही ना करें क्योंकि बारिशों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है, बीमारियाँ बहुत ज़्यादा फैलती है। तो उसकी वजह यही है कि देखो एक ये सीज़न है, ये कोई हर सीज़न में इस किस्म के प्रॉब्लम्स नहीं जनरेट होता है, ये स्पेसिफिक एंड स्पेशल सीज़न होता है जो जुलाई से मिड सितंबर तक होता रहता है। इसमें चाहे वो सिटी है, चाहे वो लोग जो नालों के ऊपर रह रहे हैं, चाहे वो जो रिवर के बेड में रह रहे हैं, तो उसके लिए ये चाहिए कि इसमें ज़रूर फ्लड्स आएंगे या बहुत टोरेंशियल रेन हो सकती हैं और उसके ऊपर उनकी जो प्रॉपर्टी है या उसको पर्सनली भी डैमेज हो सकते हैं, इसके प्रॉपर्टी को भी डैमेज हो सकती है, ठीक है। सो वो एक माइंडसेट बनाए, क्योंकि जब तक माइंडसेट नहीं बनता, एक आम बंदा अगर वो एजुकेटेड नहीं होता, उनका माइंडसेट जब तक नहीं बनता, तो गवर्नमेंट हर चीज़ तो मतलब गवर्नमेंट तो कर रही है, लेकिन ख़ुद भी पर्सनली भी चाहिए कि यार ये सीज़न है और मैं बिल्कुल रिवर की या जो नाले के अंदर मैं बैठा हूँ या घर बनाया हुआ है या वहाँ पे ये अपना उसने बिजनेस बनाया हुआ है, तो उसमें तो फ्लड ठीक है, अब साल के कोई 7-8 महीने डेफिनेटली वो ड्राई रहता है, लेकिन जुलाई अगस्त सितंबर में तो देर इज़ अ चांसेस के ज़रूर मतलब इसमें फ्लड आते हैं, मूव कर देना चाहिए तो उसको इस सीज़न में एटलीस्ट कि यार ये फ्लड सीज़न है, इसमें मुझे अपनी एसेट्स को और अपने आप को फैमिली को बचाना चाहिए और किसी ऐसे एरिया में जहाँ पे फ्लड स्पीक्स नहीं आते या टोरेंशियल रेन की मतलब वो डैमेजिंग नहीं करवा सकते, तो ये एक माइंड बना के माइंड सेट बना के हर बंदे को चाहिए कि ये मतलब अडोप्ट करे और ये जहन बनाए कि इस सीज़न में एहतियात करें नालों से, दरियाओं से और ख़ास कर जो बारिश का जो पानी है। ये भी मुझे बता दीजिए कि कितना टाइम लग जाएगा, कितने साल लग जाएंगे पाकिस्तान में, खासकर अगर पंजाब की बात करें तो कितना टाइम लग जाएगा जहाँ डेवलपमेंट वर्क हो रहा है लेकिन इस चीज़ पे काम नहीं हो रहा कि हम कोई तो ऐसा सीज़न होगा कि हम पुरसकून से लोग अपनी ज़िंदगी गुजार सकें, पहले से पता होगा कि पहले से लोग तदाबीर करें, गवर्नमेंट इतने लेवल पर जाके काम करें कि लोग गवर्नमेंट तो बिल्कुल गवर्नमेंट तो कर रही है, लेकिन मैं जो कह रहा हूँ ना कि एजुकेशन जो पब्लिक एजुकेशन है ना, ख़ुद भी वो ज़्यादा यही होता है कि कोई नालों के अंदर बैठे हुए हैं, कोई दरियाओं के बैठ के अंदर, आप देखेंगे फ्लड के दौरान यही लोग जो है ना वो, बाकी तो कोई ऐसा ऐसा सच नहीं हो रहा है, इतने बहुत बड़े फ्लड जो 2010 वाला था वो तो कभी कभार आ जाता है, लेकिन आम जो फ्लड जैसे 14 में फ्लड आया और जो लास्ट ईयर फ्लड्स थे इंडस के ऊपर या है ना, तो वो तो मतलब रिवर के अंदर ही होते हैं, लेकिन अब जो प्लॉट प्लान के एरिया के अंदर अगर कोई रह रहा है तो उसने तो जाहिर है क्योंकि दरिया ने तो अपना रास्ता इस सीज़न में लेना है, अपनी जो जहां उनकी वेथ है वो उसने फिल करना होता है, लेकिन वो पब्लिक मतलब या जो भी होते हैं वो ये नहीं समझ रहे हैं। और सही भी बताएगा कि भारत की जान से पानी छोड़ने का खर्चा कितना ज़्यादा है, क्योंकि एक पाकिस्तान की बदकिस्मती ये भी है कि जब फ्लड आता है तो हमसाया ममालिक को भी पानी बहुत ज़्यादा छोड़ देता है ताकि और तबाहकारियाँ हो जाए। नहीं, फ्लड का इस पर तो मैं कोई ख़ास कमेंट नहीं किया क्योंकि अभी तक तो उसने कोई ऐसा सच जो है ना, वो जैसे दो रिजर्वायर जो है ना वहाँ पे बने हुए हैं, जैसे सतलज पे हैं, रावी पे हैं, ब्यास पे है, वो फोंग डैम है ब्यास और भाकड़ डैम है और सातीन डैम है उस पर, तो वो तो वहाँ से आप देख रहे हैं कोई पानी नहीं आ रहा है, किस तरीके अब उन्हें अपनी कैपेसिटी जो उसकी फिल करनी होती है, जाहिर है उसके बाद वो कुछ इस किस्म के। बाकी दूसरा जो चनाब रिवर है उसमें तो कोई ऐसा सच, जितना बारिश हो जाती है वहाँ पानी जो है वो हमें इधर एक लिमिट्स होते हैं वो बताए जाते हैं, जैसे अभी कल उसने हमें बताया है कि जो अखनूर से 75,000 से पानी का लेवल बढ़ गया, तो उसने हमें थ्रू पाकिस्तान इंडस कमीशन वो हमें इन्फॉर्म करते रहते हैं और वही इन्फॉर्मेशन। तो सियालकोट की इस वक्त क्या सूरत हाल है? सियालकोट पे हाई फ्लड वार्निंग मरतबा जारी की गई, उसके बाद पानी लो होना शुरू हो गया, तो ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा? सियालकोट में कोई अभी नालों में ख़ासकर वहाँ रिवर से तो कोई ऐसा चनाब से कोई वहाँ पर एक पीक आया था मीडियम फ्लड का, या मतलब इट वॉज जस्ट टू टच द मीडियम फ्लड, कोई 1,47,000 वो अखनूर पे और कोई दोनों को मिला के जम्मू तवी,
तो ये दोनों को मिला के तकरीबन 2 लाख क्यूसिक बन रहा था, लेकिन कुछ लॉजेस की वजह से मराला पे 1,47,000 का जो पीक था वो पहुंच गया था। अब तो वो फ़िलहाल तो है, लेकिन कोई इस तरह सिचुएशन नहीं है रिवर में, लेकिन आगे जो टाइम आ रहा है उसमें डेफिनेटली बारिश ज़्यादा हो सकती है, आगे 2-3 दिन के मज़ीद बारिश हो सकती है जिनके बारिश पे या मानसून सीज़न में, तो उसकी वजह ज़ाहिर है चनाब में भी रिवर्स, लेकिन नालों का जो है वो अभी उसकी कमी आ रही है पानी में, और लेकिन ये एक्सरसाइज जो है ये फ्रिक्वेंटली 2-3 दिन के दौरान मज़ीद फिर इस किस्म के सिचुएशन जो है ना वो क्रिएट हो सकते हैं जिसमें नालों में पानी क्रिएट हो सकती है। एक ज़ाती सवाल ये पूछना चाहूँगा कि सीएम की जानिब से कैबिनेट कमेटी बनाएगी फ्लड वार्निंग के लिहाज से, जिसमें आप भी उस मीटिंग में शामिल होते हैं, क्या ज़ाती तौर पर एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि इसके हवाले से, इसके बरक्स के आप चीफ मेट्रोलॉजिस्ट हैं, जो काम किया जा रहा है क्या वो दुरुस्त है? नहीं, वहाँ पे पंजाब में काफ़ी काम जो है वो हो रही हैं, ख़ासकर डिज़ास्टर को मैनेज करने के ऊपर जो है, मतलब एक रेगुलर एक स्ट्रक्चर बनाया गया है जिसमें बड़े हाई प्रोफाइल के जो है मिनिस्टर्स भी हैं, सेक्रेटरी साहिबान भी कंसर्न, और एक बहुत बड़े लेवल पे, और इसके मीटिंग्स कंटिन्यूसली होते रहते हैं, और उनमें ज़ाहिर है जो मिटिगेशंस है उसके ऊपर काम किए जा रहे हैं। तो लेकिन पंजाब आपको पता ही कि सबसे ज़्यादा चूँकि यहाँ पे रिवर्स सारे मुल्क के जो रिवर्स है वो भी यहाँ पे आ रहे हैं, और दूसरी बात ये है कि मतलब जो नाले हैं ख़ासकर जो क्रॉस बॉर्डर से नाले आ रहे हैं या डीजी खान हिल टोरेंट्स के हैं, तो ये भी अब्यूजली अगर फ्लड रिवर में नहीं आते तो इन नालों में तो ज़रूर पानी आता रहता है। कोई मशवरा नहीं दिया आपने चीफ मिनिस्टर को या किसी अहम तरीन सेक्रेटरी को कि इस तरीके से अगर हम स्टोरेज के लिए वसाइल काम कर लें तो रिकार ले आए तो शायद बेहतरी हो जाए? नहीं, वो ऑलरेडी काम कर रहे हैं बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पे, मतलब मैं यहाँ पे काफ़ी पंजाब में खासकर बड़ा एक स्ट्रक्चर बड़े अच्छे लेवल पे बना हुआ है, चीफ मिनिस्टर साहब खुद बहुत शुक्रिया जैसा हम आपका सिस्टम भी देखेंगे किस तरीके से काम होता है ताकि लोगों को ये भी दिखाएंगे आपका महकमा किस तरीके से दिन रात एक कर रहा है। लोग ब्रीफ कर रहे थे कि कंप्यूटर सेक्शन आपका है, तो कंप्यूटर सेक्शन में काम क्या हो रहा है? इसमें सबसे पहले जो अगर हमारी स्क्रीन अगर आप जो देखें जो हम काम करें, हमारे पास कुछ रिपोर्ट्स आई हैं कि जैसे कोई लॉसेस हो रहे हैं, ये हम इसको हम वेरीफाई करते हैं, एक तो मीडिया की रिपोर्ट से वेरीफाई होता है, 112 से हम वेरीफाई करते हैं, मुतलिका जो DCOs उनके होते हैं या DCs होते हैं उनसे वेरीफाई करते हैं क्या डेथ्स हुई हैं क्या सिचुएशन है, उसके बाद हमारी एक यहाँ पर समरी बनती है। पहले तो डॉक्यूमेंट्स आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे डिस्पैच उसको कंप्यूटराइज करते हैं, इसके अलावा यहाँ से फर्दर उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके हम एक रिपोर्ट बनाते हैं यहाँ पे। उस रिपोर्ट का मतलब ये होता है कि जैसे ये एक मैं कॉपी आपको शो करवाता हूँ, इसमें जो लॉसेज हुई हैं या डेथ हुई है उस मुतलिक डिस्ट्रिक्ट से जो उसकी कॉज थी, हम इस रिपोर्ट को एक हमारा फॉर्मेट डिक्लेयर किया हुआ है, हम इस रिपोर्ट को आगे फॉरवर्ड करते हैं, इस रिपोर्ट के आगे फिर जो एक्शन होता है हम अपने हायर अप्स को इन्फॉर्म करते हैं, वो फिर देखते हैं भैया क्या हुआ इससे क्या कॉज थी उसको टैली करना है। इसके अलावा इसकी एक स्कैन कॉपी रिपोर्ट के मुताबिक 4 हलाकतें फैसलाबाद में हुई और ये 20 तारीख की आपके पास एक रिपोर्ट है, मतलब ये ओवरऑल वही काम है कि आपके पास जो वहाँ इन्फॉर्मेशन आती है आप उसकी प्रॉपर एक रिपोर्ट बनाते हैं ताकि ये आगे फॉरवर्ड की जा सके, और ना सिर्फ ये एग्जैक्टली फॉरवर्ड से ना सिर्फ ये फिजिकल जाती है बल्कि पूरे सिस्टम से ये जो DCOs हैं जो CM साहब के जो रेलिवेंट ऑफिस के जो कंसर्न पीपल हैं जो हमारे इंचार्ज शिप्स उनके सबके कॉपी की जो है ईमेल जो है वो भी CC की जाती है, स्कैंड कॉपी एक स्कैंड कॉपी बन रहा है, डॉक्यूमेंट भी हो रहा है वहाँ भी जा रहा है और सबको रिकॉर्ड जाती है। इसके अलावा मज़ीद हम देखते हैं हमारे यहाँ पे वेबसाइट में PDMA की वेबसाइट यहाँ पे भी फ्लड के वार्निंग्स जो फ्लड की डिटेल्स हैं वो भी अपडेट यहाँ पे होती हैं। अच्छा, ये भी आप लोग अपडेट करते हैं? नहीं, हम ये जो ये बैक एंड से होती है हम उनको अपडेट इस बारे में बताते हैं कि ये प्रोसेस चल रहा है, जैसे कि या वो हमसे कोऑर्डिनेट करते हैं कि ये आगे आने वाला है, आप ये जो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है जो और कितनी ज़्यादा अपडेट होती है वेबसाइट ये डेली होती है? कितनी ज़्यादा अप टू डेट होती है ये आप यहाँ खुद भी एक इन्फॉर्मेशन देख रहे हो तो आप यहाँ भी चेक करते हो कि यार कोई फर्क आ रहा है? नहीं, थोड़ा सा कोऑर्डिनेट करते हो? थोड़ा सा एग्जैक्टली कोऑर्डिनेट तो हम करते हैं, थोड़ा सा फर्क तो आपका आ जाता है कि जैसे कुछ जो है हमारे वहाँ मीडिया के जो आपको जो बताते हैं वो लॉन्ग फोरकास्ट करते हैं, यहाँ पे शॉर्ट बताते हैं कि आपके विद इन वीक हो रहा है, वो बता देते हैं विद इन 2-3 वीक्स या विद इन मंथ एक्सपेक्टेड है, अब वो उसमें ठीक है। ठीक है, ठीक है, थैंक यू। रंजीत सर, हमने भी आपको दिखाया किस तरीके से यहाँ काम किया जाता है कंट्रोल रूम में, कोशिश करेंगे कि जो इनके ऑपरेशन के DG हैं उनसे भी बात करें, उनसे पूछेंगे कि आप क्या सूरत हाल है या मुख्तलिफ वार्निंग्स जारी कर दी गई हैं, जिस तरह इस बोर्ड के मुताबिक बताया जा रहा है कि सियालकोट पर हाई लेवल वार्निंग है, लेकिन अब क्या सूरत हाल है वहाँ और किस तरीके से यहाँ काम होता है, चलते हैं उनसे बात करते हैं।
نظیم محکمہ موسمیات کا ٹرانسمیٹر روم ہے، یہاں کس طریقے سے کام ہوتا ہے، ریڈار کس طریقے سے کام کرتا ہے، اس کے بارے میں بھی ریاض صاحب جانتے ہیں۔ ایسا بھی اب اس وقت ریڈار کی ورکنگ شو کر رہا ہے؟ ہاں جی بالکل، اس وقت یہ آن ہے، لیکن چونکہ کوئی زیادہ ویدر سسٹم اس سائڈ پہ نہیں ہے تو اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ صرف چھوٹے چھوٹے سیل آ رہے ہیں، خاص کر جو کراس بارڈر پہ، باقی کوئی ایسا سچ کوئی اتنا زیادہ سویئر ویدر نہیں ہے۔ کیونکہ فلڈ کے لیے جیسے میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ جو فلڈ کے زیادہ جنریٹ والے ایریاز ہیں وہ کراس بارڈر پہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ریڈار سے مانیٹر کرتے رہتے ہیں اور یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ کہاں کہاں پہ بارش ہو رہی ہے، زیادہ بارش ہو رہی ہے۔ اچھا یہ جو ایک ریڈار جس میں بھی لاہور میں لگا ہے تو اس کا دائرہ کار کتنا وسیع ہے؟ یہ 400 کلو میٹر کے اس کا ریڈیس ہے، 400 پہ زیادہ یہ مطلب اس میں زیادہ جو ان کی پرفارمنس ہوتی ہے 200 پہ اس کی پرفارمنس ہوتی ہیں، پھر آگے بڑھ کے 400 تک ویسے ان کی لمٹ ہے، لیکن زیادہ اس کی کوانٹیٹیو جو پرفیکشن ہے وہ 200 میں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ امرتسر کے اوپر یہاں پہ یہ کلاؤڈ ڈیکٹنگ کی جو ہے یہ بن رہی ہے، مطلب بارش یہاں پہ ہو رہی ہے، کچھ تھوڑی تیز بارش ہے کہیں ہلکی قسم کی، باقی اسپاٹس یہاں بتائے جا رہے ہیں بارش کے اسپاٹس۔ جی جی بالکل، اس میں کچھ ایسا ایریاز ہے جو ابسٹرکشنز ہے، لیکن وہ پتہ لگتا ہے جیسے یہ بڑھ رہا ہے آہستہ آہستہ یہ ویدر۔ اور ریاض یہ بتائیے کہ لاہور کے اطراف میں اس پوائنٹ شو کریں بلو ڈاٹس، یہ کیا ہے؟ کچھ اس میں ابسٹرکشنز ہے اور کچھ موئسچر آلریڈی فیڈنگ ہو رہا ہے تو موئسچر کو بھی ریفلیکٹ کر رہی ہے اور وہ چیزیں ساری یہاں سے۔ جی یہ سارے پکچر ویب سائٹ پہ چلی جاتی ہے اور یہ پورا جہاں جہاں ہمارے آفیسز ہیں وہاں پہ مانیٹر کرتے ہیں کہ کس طریقے سے۔ ٹھیک ہو گیا، تھینک یو سر۔ اور یہ تمام تر مشینری اسی کو ہی آپریٹ کرنے کے لیے آپ کے یہاں لگائی گئی ہے، تمام تر ہیوی مشینری کے تھرو سارا کام کیا جا رہا ہے۔ فرسٹ آف آل ایک پروڈکٹ بنایا جاتا ہے کہ کہاں پہ کتنا زیادہ بارش ہوگی، اور وہ بارش جو ہے کیا فلڈس کے اوپر جو ریورز ہے چاہے وہ کراس بارڈر پہ ہیں چاہے ان سائڈ دا کنٹری ہے، اس میں کتنی بارش کیچمنٹس کے اوپر ہوگی اور اس سے کتنا فلڈ جنریٹ ہوگا، اس کے لیے بہت زیادہ صرف پاکستان کا نہیں نیشنل لیول پہ نہیں انٹرنیشنل ڈیٹا ریکوائرڈ ہوتا ہے۔ وہ انٹرنیشنل ڈیٹا ہم ایک ورلڈ، چونکہ پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کا ایک ممبر کنٹری ہے، ان کے بیسس پہ ہر گھنٹے اور ہر 3 آورلی پورے دنیا کا ڈیٹا ٹرانسمٹ ہوتا ہے، یہاں پہ ہم ریسیو کرتے ہیں اور یہاں سے ہم بھی اپنا ڈیٹا جو ہے ٹرانسمٹ کر رہے ہیں، اور اس کا جو ڈیٹا ہب ہے کراچی میں میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ میں، اور وہ پوری دنیا کے ساتھ ایگزیکٹلی صرف یہ چونکہ فلڈ یا سیزن جو ہے جو ویدر سسٹم ہوتا ہے یہ صرف نیشنل لیول پہ کنٹری پہ نہیں ہوتا، یہ ریجنل اور پھر گلوبل لیول پہ۔ اس لیے میں چاہوں گا یہ تھوڑا سا بتائیے، میپس مختلف بنے ہوئے ہیں؟ بالکل، یہ دو طریقے سے، ایک مینول ہے ایک کمپیوٹرائز ہے، تو ہم دونوں میتھڈ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ ایک یہ جس طریقے سے یہ کوڈڈ فارم میں پورے دنیا کا ڈیٹا یہاں پہ آ رہا ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ انڈیا ہے، پھر پاکستان ہے، چائنا ہے، ساتھ رشیا ہے، مڈل ایسٹ ہے، اور یہاں پہ نمبر آف کنٹریز جو ہے نا پورا گلوب کا، وہ ہر 3 آورس کے بعد یہ اس قسم کا ڈیٹا کوڈڈ فارم میں بھیجتا ہے، اور یہ کوڈڈ فارم یہاں پہ جو مینول آپریٹ کرتے ہیں وہ ان کے اوپر پلاٹ کر رہے ہیں۔ اورنج پوائنٹس ہائی لائٹ ہوئے ہیں یہ ہے فلڈ یا پانی کے دریا ہے، یہ میٹرولوجیکل کنڈیشن ہے، اس کو ہم کہتے ہیں سائنوپٹک کنڈیشن، اور یہ کنڈیشن کے اب یہ جب تیار ہو جاتا ہے اس کے اوپر ٹیمپریچر، ہیومیڈیٹی، بیرومیٹرک پریشر، ونڈ اسپیڈ، ونڈ ڈائریکشن، کلاؤڈ، رین، یہ سارے چیزیں یہاں پہ اس پوائنٹ کے اوپر پلاٹ کرتے ہیں۔ یہ ایک الوکیٹڈ نمبرز ہوتے ہیں جو آپ اسمال اسمال دیکھ رہے ہیں، یہ ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن ایک اسٹیشن کو الاٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ پھر یہاں پہ پلاٹ کر جاتے ہیں۔ اس کے پھر جو ڈی ایف او ہوتا ہے وہ اس کی انالیسس کرتے ہیں کہ کہاں پہ ویدر سسٹم ڈیولپ ہوگا اور کس طریقے سے۔ سب یہ آپ نے کہا کہ ونڈ لیول، ہیومیڈیٹی لیول، یہ چیزیں کس طرح میئر کی جاتی ہیں؟ یہ ان کے اکوپمنٹ ہے باہر وہ رکھے ہوئے ہیں، جو دو قسم اکوپمنٹ ہمارے پاس اس وقت اویلیبل ہے، مینول بھی ہے اور ساتھ ساتھ جو آٹومیٹک ہے، تو دونوں پہ یہ ہو رہی ہیں، اور وہ
यहाँ पे ट्रांसमिट होते हैं इसके अंदर जो दुनिया के, और ये कोडेड सारे कोडेड फॉर्म में। अच्छा, जिस तरह ये मैनुअल काम हो रहा है, ये वो काम है जो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर, ये तो जैसे मैंने बता दिया, ये एक फोरकास्ट बना देते हैं वहाँ पे जो DFO है, इसके एनालिसिस करते हैं, बताते हैं कि कहाँ पे ज़्यादा बारिश एक्सपेक्टेड है, कहाँ पे ड्राई वेदर है, कहाँ पे क्लाउड है। ये एक स्पेशल टूल है जो सैटेलाइट इमेजरी है, इससे हम देख रहे हैं कि क्रॉस बॉर्डर पे या मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कहाँ कहाँ पे क्लाउड्स है या वेदर सिस्टम है। जिस तरह आप देख रहे हैं कि ज़्यादा जो क्रॉस बॉर्डर पे हैं वहाँ पे ज़्यादा वेदर सिस्टम है, या सिंध के कुछ इलाकों पे है, अब या जो कश्मीर है और नॉर्दर्न एरिया, यहाँ पे इस वक्त क्लाउड मौजूद है। तो ये एक टूल है जिससे हम ये वॉच कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं कि कितनी क्लाउड प्लानी जगह पे या जो फ्लड के कैचमेंट एरियाज है वहाँ पे किस किस्म के क्लाउड जो है वो मौजूद है। और ये जो डेटा बनाया जा रहा है, ये डेटा बनाया जा रहा है, इसके पास एक पूरा स्टैटिस्टिक है कि ये देख रहा है कि जो रिजर्वायर्स है जिसमें तुरबेला है, मंगला है, और उस पे पिछले सालों में किस तरीके से फ्लोर आ रही थी, और अभी इस वक्त जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि 2016 में आज के दिन में, अब लास्ट ईयर जो है 2015 में इसी दिन 3,87,000 क्यूसिक पानी इनफ्लो आ रहा था डैम में, लेकिन आज जो है ये 2,42,000 मतलब फ्लो आ रही है। तो ये सारा ये मैनेज कर देते हैं, क्योंकि इसी के बेसिस पे हमने फिर इनका जो टोटल दूसरा रिजर्वायर है, तो ये इनका फंक्शन है, एक डेटा स्टोरेज करवा रहा है। ठीक है, और ये ग्लोब क्या शो कर रहा है? ये एक मॉडल है, इसमें ये दिखाया जा रहा है कि विंड या जो एक्सपेक्टेड वेदर है किस तरीके से विंड, आप इसको फोकस करें, इनमें एक वेदर से पैटर्न्स जो है कि क्लाउड विंड्स आ रहे हैं, जो विंड्स आ रहे हैं मॉइस्चर के फीडेड है या मॉइस्चर के बगैर फीडेड है, या ड्राई विंड्स है जिसमें मॉइस्चर मतलब अवेलेबल है, तो ये इनकी जो है ना। अच्छा, ये सामने भी आपके एक पूरा ऑटोमेटिक डाटा दिया गया है, ये एक बुलेटिन है जिस तरीके से आपने पूछ लिया, यही एक प्रोडक्ट हम बना देते हैं सुबह तकरीबन 11 बजे तक, 11 बजे के बाद हम पूरा इसमें पूरा आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर्स है, तुरबेला है, काला बाग है, मुख्तलिफ स्ट्रक्चर्स है, वो एक मीटरोलॉजिकल फोरकास्ट है, उसके बाद डैम के डेटा है, और डैम से नीचे फिर जो फोरकास्टेड एरियाज हैं जैसे इंडस में तुरबेला के जो स्ट्रक्चर है उनकी इनफ्लो आउटफ्लो, और उनमें फोरकास्ट के कितना Q6 जो है वो आएगा लो फ्लड। फिर आगे देखें आप नीचे चनाब पे आ जाए, चनाब के ऊपर मराला के मुकाम पे, चनाब पे मराला के मुकाम पे ये लो फ्लड और 1,10,000 से एक्सपेक्टेड है। खान की में लो टू मीडियम है। हाँ, लो टू मीडियम है वहाँ, चूँकि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो नालों का पानी है वो भी एडअप होगा आगे, वो क्योंकि मराला से वो जो ज़्यादा पीक था वो डाउन स्ट्रीम पे जा रहे हैं। अच्छा, ये मतलब जिस तरह ये पॉइंट गेज फीट लिखा हुआ है, आप हर चीज़ उसको मैयर करके बताते हैं कितनी सी कैपेसिटी और कितना इसमें स्टोर हो सकता है, कितना इसके ऊपर फ्लो हो जाएगा। जी, ये हमारे पास एक स्टैंडर्ड कैपेसिटी है जो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, और दूसरे उसके बाद जो इनफ्लो है जैसे यहाँ पे हमारा यही जो इसके ऊपर जो इस काम कर रहा था वो वही ये बता रहे हैं कि एक सेटअप है जो हमें हर वक्त इसकी डैम्स की आवरली 6 आवरली बेसिस पे, जब सिचुएशन थोड़ा वर्स होता है आवरली बेसिस पे आता है, अदरवाइज 6 आवरली पे पूरे डैम और स्ट्रक्चर से डेटा आ जाता है, वो हम प्लॉट करते हैं। उसके बाद एक जो प्रोडक्ट है जो रेसिपी, ये तो होगी सारी बातें कि आप जो यहाँ काम करें, ये सारा डाटा आपके पास किस तरह आता है, किस तरीके से आप ये सारा डाटा? ये आप एक तो मैंने बता दिया कि हमारा एक मोड ये होता है कि वेदर क्या होगा, मतलब इसमें रेन कहाँ कहाँ पे, ये मीटरोलॉजिकल डेटा है। ये मीटरोलॉजिकल डेटा एक जैसे मैंने बता दिया कि एक हमें पाकिस्तान के लेवल पे, दूसरा रीजन, और फिर तीसरा ग्लोबल लेवल पे, ये सारा ऑटोमेटिकली हमारे थ्रू एक डेटा बैंक है कराची में, और वही पूरे दुनिया से वहाँ पे ट्रांसमिट करवा देते हैं, और वहाँ से फिर सब रीजन्स पे एक साइट PMD की साइट है उसके ऊपर ये प्लॉट होते हैं, और उसके बाद ये डेटा यही डेटा आगे यहाँ पे पोस्ट करते हैं और इसकी एनालिसिस करते हैं। और दूसरा ये कि हम एक मॉडल्स की वजह से एक मॉडल के ऊपर ये हमें बता देता है कि किस किस्म की रेन एक्सपेक्टेड। अच्छा, इधर जितने लोग बैठे हैं क्या ये मुख्तलिफ महकमों से इन कॉन्टैक्ट भी रहते हैं? डेफिनेटली, वो हर बंदा यहाँ पे जो हमारे एक पैनल होता है, इस वक्त चूँकि वो सारी ट्रांसमिशन हो चुकी है,
और वो अदरवाइज़ यहाँ पे 2-3 फैक्सेस लगे होते हैं जो पूरे हर डिपार्टमेंट को, जैसे मैंने बता दिया कि नेशनल, फेडरल, फेडरल लेवल पे और साथ हर पे ये हम चाहेंगे कि आप हमें वो भी दिखा दें अपनी जो आपके इक्विपमेंट लगा हुआ है वो किस तरीके से काम कर रहा है। सही सही, तो ये भी दिखा देते हैं, ये इसमें वो जो हाइड्रोग्राफ बता देंगे, ये जो मराला पे जो फ्लड आया कल रात को, ये उनका हाइड्रोग्राफ है इस तरीके, और अब ये मतलब 1 लाख तकरीबन ये क्यूसिक। अच्छा, आपके ऊपर इशू भी दिखी है कि अब इतना मीडियम हो गया, इतना लो? हाँ, ये बिल्कुल ये इस तरीके से वो 1.5 लाख से नीचे नीचे मीडियम मॉडल दिखा देंगे। तो ये मुख्तलिफ, फिर एक तो मेट्रोलॉजी का डेटा, दूसरा फिर फ्लड्स का डेटा। फ्लड्स के डेटा के लिए हमें जो रन करना होता है मॉडल, उनको दो किस्म के, एक वो डेटा रिक्वायर्ड होता है जो गेजेस की डेटा होता है जो हमें दूसरे डिपार्टमेंट से, जहाँ पे स्ट्रक्चर्स है इरिगेशन डिपार्टमेंट या वापड़ा के, वहाँ से ये गेज डेटा मिलता है। और उसके बाद जो दूसरा टूल है, जैसे हमने बता दिया, रेडार का एक टूल होता है जिसमें मुख्तलिफ एरिया पे जो रेडार लगे हुए हैं, सियालकोट है या और लाहौर का है, तो वो डेटा उस मॉडल के अंदर के कैचमेंट के ऊपर, चूँकि क्रॉस बॉर्डर पे कितने रेन हो रही है और वही रेन उस मॉडल के अंदर फीड कर देते हैं। और तीसरा सेटेलाइट को भी एक के जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कितने रेनफॉल हुई है वो उस मॉडल के अंदर फुट करके, और वो हमें इस किस्म की प्रोडक्ट जो है ना, वो एक हाइड्रोमेट्रोलॉजिकल प्रोडक्ट वो मॉडल दे देते हैं। एक बड़ा आम सा सादा ये मॉडल हमें बता रहे हैं कि कहां कहां पे जो है ना वेदर एक्सपेक्टेड। वैसे एक बड़ा आम सा सादा सवाल जो शायद आम शहरी के दिमाग में ज्यादा होता है कि मॉडल टाउन में बारिश हो रही होती है और शादरा में बारिश नहीं हो रही होती, रडार तो आपके पास लगा हुआ है, ये क्या अभी क्या कौन सी है? ये खासकर समर में इस किस्म के, जब तक कोई वर्ड स्प्रेड सिस्टम ना हो जिसमें हम मानसून लो या मानसून डिप्रेशन कहते हैं, अनलेस वो सिस्टम ना हो तो बाकी जो सिस्टम्स आते हैं जिसमें उनमें इस किस्म की एक्टिविटी खासकर मानसून सीजन में या समर में इस किस्म की एक्टिविटी हो जाती है कि लाहौर के एक जगह पे, सिर्फ लाहौर में नहीं बाकी इस्लामाबाद में भी एक जगह पे होते हैं, ये इस सीज़न की करेक्टरिस्टिक्स है। अनटिल अनलेस कोई वाइड स्प्रेड सिस्टम जैसे मानसून और मानसून डिप्रेशन है, विंटर में वो एक सिस्टम बड़ा सिस्टमेटिक होता है और उस वो पूरे लाहौर में बारिश जो है वो दे देते हैं। लाहौर के साउथ में जड़ावाला के नॉर्थ, वहाँ पे कोई बारिश हो रही है, और दूसरा क्रॉस बॉर्डर पे बिल्कुल सतलज रिवर के जो एरिया है वहाँ पे बारिश हो रही है, लेकिन कोई इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है सर। हाँ, तो ये स्पेशल टूल्स है जिनके बेसिस पे हम ये देख रहे हैं कि सारी जो है डेटा वो करते हैं। ये भी एक डेटा के ऊपर काम कर रहे हैं, एक सैटेलाइट इमेजरीज निकाल रहे हैं, और इसके अलावा एक और जो मॉडल के ऊपर काम करते हैं कि सुबह कितनी मतलब आगे जो फोरकास्ट है वो किस तरीके से कितना प्रोडक्ट जो है ना वो मिलेगा। ये हमें पाकिस्तान एंड इसके मिशन से डेटा मतलब इंडिया के तरफ से हमें थ्रू पाकिस्तान एंड इसके मिशन के मुख्तलिफ जो डैम्स है उनकी भी डेटा मिल रहा है, और साथ साथ अखनूर और जो पॉइंट्स है, अगर इसके एक खास लिमिट से जब पानी बढ़ जाती है फिर वो इन्फॉर्मेशन हमें पाकिस्तान एंड इसके मिशन को पास ऑन कर रिलीज़ करने लगे। नहीं, रिलीज़ तो इसमें नहीं है, ख़ासकर जो चनाब रिवर है इसमें कोई रिलीज़ नहीं है, क्योंकि वो तो जब क्रॉस कर रहे हैं अखनूर पॉइंट को तो वहाँ से अगर ये 75,000 से ज़्यादा है तो इन्फॉर्म करते हैं कि ये 75,000 इस वक्त या 90,000 जा रहे हैं, इफ़ इट इज़ लेस देन 75,000 फिर वो इन्फॉर्म नहीं करते, ये उनके इंडस कमीशन। आपकी कोऑर्डिनेशन रहती है उनके साथ की? जी, हमारा खासकर पाकिस्तान इंडस कमीशन वो आगे अपनी काउंटर पार्ट जो है उनके साथ जारी करता है। इसके अलावा बाकी जो स्ट्रक्चर्स हैं, अलबत्ता अगर वहाँ से कोई रिलीजेज होते हैं तो वो बताते रहते हैं कि सुबह जब तक फ्लड वाला सिचुएशन नहीं होता उसमें नॉर्मली वंस अ डे जो है वो इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, अगर उससे ज़्यादा स्वेरिटी आती है फिर वो इन्फॉर्मेशन की फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है।